ये संदेश खास करके हुंडई वालों का है। कैट वाले से कुछ सीखो। देखो इसमें कितना पाइप दिया वाला है और चलो काउंटर वाल के इतना पाइप इधर उधर से जोड़ के निकाल देते हैं। स्विंग मोटर का इतना पाइप रहता है। ये देखो कैट का मशीन में गिनती से 10 पाइप होगा, इसमें ज़्यादा भी नहीं होगा। कुछ सीखो हुंडई वालों। मैंने कल एक वीडियो बनाया था कैट मशीन का, ये है हुंडई मशीन का। ये देखो कंट्रोल वाल इसका पाइप किस तरह दिया है। ये कंपनी वाले इसमें पाइप इतना देते हैं, कभी फूट जाए तो समझ ही नहीं आता किधर से क्या खोलने का क्या।